बंदर और मोबाइल फोन। एक जंगल में गोलू बंदर रहता था। उसके हाथ में हमेशा मोबाइल होता। एक दिन गोलू बोला, मैं भी रील बनाऊंगा, सब मुझे फॉलो करेंगे। गोलू ने कैमरा ऑन किया और बोला, हेलो गाइस, वेलकम टू माय जंगल व्लॉग। तभी शेर राजा आ गए। गोलू बोला, सर थोड़ा साइड हो जाओ, शूटिंग चल रही है। शेर राजा गुस्सा हो गए, मैं जंगल का किंग हूं। गोलू बोला, तो किंग हो, पर कैमरा के सामने स्माइल करो। शेर ने पोज मारा पर अचानक फोन नीचे गिर गया। हाथी हंसने लगा, कौवा ताली बजाने लगा, चूहा बोला, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। अंत में गोलू बोला, दोस्तों रील फ्लॉप हो गई, पर जंगल फेमस हो गया। द एंड।